ला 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 ला। ओ गाइस लुक एट दिस, देखिए कितना बढ़िया और कितना सुंदर सा हमें मिल चुका है एक सीएनजी ऑटो रिक्शा जिस पे लिखा हुआ टैक्सी और इसका गाड़ी नंबर भी है DL1088 और इस पे कुछ लिखा हुआ भी है। इस पे लिखा हुआ है आई लव इंडिया और बहुत ही प्यारा और ब्लैक कलर के इसके टायर हैं ना, कितने बढ़िया और कितने जबरदस्त। और इसमें ड्राइवर नहीं है, बहुत ही छोटा और काफी सुंदर और प्लास्टिक का ये ऑटो रिक्शा है और पीछे भी कुछ लिखा हुआ आई लव इंडिया, काफी बढ़िया और काफी यूनिक। चलिए सबसे पहला टॉयज तो हमें मिल चुका है एक ऑटो रिक्शा और इसको रख लेते हैं अपने बास्केट में और ये है हमारी बास्केट। चलिए पहला टॉयज तो हो चुका है, दूसरा टॉयज ढूंढते हैं। ला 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 ला। ओ गाइस ये क्या लटका हुआ है, कितना बड़ा कितना हैवी है, देखते हैं इसको उतार के। देखिए उतार लिया मैंने इसको बाहर। और गाइस देखिए ये हमें मिल चुकी है JCB जिस पे लिखा हुआ रोबोट और ये गाइस JCB गाड़ी है ना। काफी बढ़िया और काफी यूनिक और ये रेड कलर की है, देखने में काफी बढ़िया और काफी हैवी भी लग रही है और ये प्लास्टिक है और इसके व्हील देखेगा कितने बड़े बड़े और कितने हैवी है ना, कितनी बढ़िया और कितनी जबरदस्त ये मिल चुकी है JCB। चलिए इसको भी रखते अपने टब में। देखिए दो टॉयज हो चुके हैं, अब ढूंढते हैं न्यू टॉयज। चलिए ला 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 ला। ओ गाइस ये क्या है, ये तो मुझे लग रहा है मेट्रो। जी हाँ गाइस ये मेट्रो ये देखिए इस पे कुछ लिखा हुआ भी, मेट्रो लिखा हुआ है और अंदर बैठे हुए यात्री और सिल्वर रंग की है और आगे भी लिखा हुआ मेट्रो, ड्राइवर दोनों बैठे हुए। कितनी बढ़िया और कितनी लंबी मेट्रो में मिली है ना, देखिए वाह मजा आ गया। चलिए इसको भी रखते हैं अपने टब में। अब ढूंढते हैं न्यू टॉयज। ला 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 ला। ओ गाइस ये क्या है, ये तो बस है ना ग्रीन कलर की, कितनी बढ़िया और कितनी सुंदर। इस पे लिखा हुआ रेली बस और पिकनिक भी इस पे लिखा हुआ और मिरर देखिए ब्लैक कलर की, कितनी बढ़िया लग रही है। और आगे का गाइस इस फेस कितना जबरदस्त लग रहा है ना। और आगे भी और ऊपर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ऊपर लगा हुआ एक स्टिकर रेली बस है ना, कितनी बढ़िया और कितनी सुंदर। पीछे से भी कितनी बढ़िया लग रही है। गाड़ी नंबर है DL2509, काफी लंबी चौड़ी काफी हैवी भी है, व्हील भी काफी मोटे मोटे। चलिए अभी इसको भी रखते हैं अपने टब में। अब ढूंढते हैं न्यू टॉयज। ला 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 ला। ओ गाइस ये देखिए मैं मिल चुकी है एक बाइक जो कि ग्रीन कलर की है, काफी हैवी। और गाइस देखिए ये धूम जैसी बाइक लग रही है, इस पर राइडर भी है बैठा हुआ। काफी बढ़िया, आगे स्टिकर भी लगा, इसको बाइक लिखा हुआ है, व्हील व्हाइट कलर के, काफी हैवी और काफी बढ़िया है ना। देखते हैं चलती है, देखिए पावरफुल है बहुत गाइस, देखिए। चलिए इसको रखते हैं टब में। अब ढूंढते न्यू टॉयज। ला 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 ला। ओ गाइस ये क्या मिला है, मैं इस पे लिखा हुआ है क्रेन लिखा हुआ है, क्रेन कंस्ट्रक्शन है ना गाइस। और ये कंस्ट्रक्शन वाली क्रेन निकली है जो कि गाइस काफी बढ़िया और काफी हैवी क्रेन होती है और ये कुछ भी उठा सकती है, काफी हैवी चीज भी। देखिए कुंडा भी है इसमें बना हुआ, काफी बढ़िया। और इधर भी लिखा हुआ है कंस्ट्रक्शन फ्लीट और आगे ऊपर लाइट भी है और इसमें ड्राइवर भी है। कितनी छोटी सी और देखने में कितनी सुंदर और कितनी यूनिक लग रही है। मेरे को तो ये गाड़ी बहुत अच्छी लगी है ना, काफी बढ़िया सी निकल चुकी है हमारी क्रेन जो कि काफी महंगी भी होगी। टेम्प लिखा हुआ 22। चलिए इसको रखते हैं अपने टब में। अब ढूंढते हैं न्यू टॉयज। ला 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 ला। ओ गाइस देखिए ये मिल चुका है एक डंप इस पे लिखा हुआ और ये डंपर है जो कि रेड कलर का और व्हील देखिएगा इस कितने बड़े कितने हैवी है, ग्रीन प्लस ब्लैक कलर के। मैं आपको उठा कर दिखा देता हूँ, इतनी बढ़िया इस पे लिखा हुआ हैवी ड्यूटी। और गाइस ये डंपर जो कि रेता और बदरपुर उठाने के काम आते हैं, कितना बड़ा और कितना हैवी है। गाड़ी नंबर भी न्यू एडिशन है A4878, काफी बढ़िया और काफी यूनिक। आगे ड्राइवर नहीं है, देखने में बहुत ही लाजवाब। व्हील तो मेरे को इसके बहुत ज्यादा हैवी लग रहे हैं ना। चलिए कोई बात नहीं, इसको रखते हैं अपने टब में। अब ढूंढते हैं न्यू टॉयज। ला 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 ला। ओ गाइस ये मिल चुकी है सुपर रेसिंग कार। जी हाँ इस पे लिखा हुआ सुपर रेसिंग कार, स्पीड
1 नंबर और मिरर है ब्लैक कलर के। इतनी सुंदर और बहुत ही लाजवाब मॉडर्न टीम। और व्हील देखिए गाइस, है ना कितने प्यारे, कितने अच्छे हैं। और पीछे भी देख लेते हैं। और देखने में गाइस देखिए कितनी जबरदस्त लग रही है। डिजाइन तो बहुत ही औसम और बहुत ही प्यारा। और नीचे लिखा हुआ एक नंबर जो कि 7 नंबर है ना गाइस। ये गाड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है मेरे को। देखिए इतने सारे टॉयज हमारे पास हो चुके हैं गाइस। आपको कौन सा टॉय पसंद आया कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को करना सब्सक्राइब। बाय बाय।